तो हाई हाई माय नेम इज सुयश एंड आई एम फ्रॉम भोपाल एंड बहुत लोगों ने बात किया बहुत ना कुछ क्या कह, कह पाने पर तो मैं वहीं से शुरू करता हूँ लाइन से कि uh, रो के बैठा यहाँ रो के बैठा यहाँ कितने लफ्ज़ों को मैं रो के बैठा यहाँ कितने लफ्ज़ों को मैं भाव सारे अधूरे सुनाओ किसे तुम तो रोकर के सब कुछ बता दोगी पर तुम तो रो के, तो के सब कुछ बता दोगी पर मुस्कुराता हुआ मैं बताऊँ किसे तुम तो रो के सब कुछ बता दोगी पर मुस्कुराता हुआ मैं बताऊँ किसे एंड मैं और स्टार्ट करता हूँ चाल और कि, uh, कि यू ना ऐसे मुझे तुम सताया करो सुबह होने के पहले लौटाया करो mm. यूँ ना ऐसे मुझे तुम सताया करो सुबह होने के पहले लौटाया करो और बाल खोले हुए बस बाल खोले हुए खूबसूरत हो तुम बस बाल खोले हुए और इतनी खूबसूरत कि नज़र उठे तो सुबह हो झुके तो शाम हो जाए अगर वो मुस्कुरावर दे तो कतलेआम हो जाए ऐसी खूबसूरत कि बस बाल खोले हुए बस बाल खोले हुए खूबसूरत हो तुम पर कभी तो तुम खुद को सजाया करो बस बाल खोले हुए खूबसूरत हो तुम पर कभी तो तुम खुद को सजाया करो और क्या वफाकी समझ है तुम्हारे लिए क्या वफा की समझ है तुम्हारे लिए इश्क करने से पहले बताया करो क्या वफा की समझ है तुम्हारे लिए इश्क करने से पहले बताया करो और आँखों की भी हया में दगा होती है आँखों की भी हया में दगा होती है इश्क आँखों से अपना जताया करो ऐसे मुझे तुम सताया करो या सो आ, एक और कि आँखों की मुझे दास्ता आँखों की मुझे दास्ता मिली थी आज ही कहीं लिखा था उसमें प्यार अब होगा हमें नहीं कभी लिखा था उसमें प्यार अब होगा हमें नहीं कभी फिर कौन आ गया यहाँ ये गीत गा गया यहाँ हर रंग चहकने लगा हर रंग चहकने लगा वो रूप महकने लगा मैं सोच में खड़ा रहा मैं सोच में खड़ा रहा कि इश्क तो होगा नहीं इस ज़िद पे मैं अड़ा रहा मैं सोच में खड़ा रहा कि इश्क तो होगा नहीं इस ज़िद पे मैं अड़ा रहा वो इश्क बन के आ गई वो इश्क बन के आ गई कैसी खुमारी छा गई और जब कुछ ऐसा होता है तो एक बहुत अच्छा शेर है हमारे एक सर हुआ करते थे व्हेन आई वाज इन कॉलेज सो उनका एक बड़ा अच्छा शेर है कि वो कश्ती में बैठी दरिया पार गई वो कश्ती में बैठी दरिया पार गई जाने कितने प्यासे पीछे मार गई वो कश्ती में बैठी दरिया पार गई जाने कितने प्यासे पीछे मार गई और उसने केवल इतना पूछा कैसे हो उसने केवल इतना पूछा कैसे हो मेरी सारी तैयारी बेकार गई उसने केवल इतना पूछा कैसे हो मेरी सारी तैयारी बेकार गई सो so, uh, मैं सोच में खड़ा रहा मैं सोच में खड़ा रहा कि इश्क तो होगा नहीं इस ज़िद पे मैं अड़ा रहा वो इश्क बन के आ गई है <laughs> वो इश्क बन के आ गई कैसी खुमारी छा गई मैंने उसे गजल कहा मैंने उसे गजल कहा बेचैन दिल फज़ल कहा मैं कह रहा था चांद उसको दो दिलों का बांध उसको मैं कह रहा था चांद उसको दो दिलों का बांध उसको देखने में बावरी सी वो देखने में बाबरी सी बोलने में सावरी सी वो देखने में सावरी सी बोलने में बावरी सी मंद बंद बोलती थी तेज़ तेज डोलती थी मंद बंद बोलती थी तेज़ तेज डोलती थी वो बात खत्म तो हुई वो रात खत्म तो हुई मैं कई रोज़ सो ना सका बिसर जाए शक्ल उसकी चाह बहुत हो ना सका सब so, अब समझ लिया यही कि बात उसी बात की थी चाँदनी में बर्फ की थी और उसी ही रात की थी सो so, अब वहाँ पे हम कभी पलट के देखते नहीं वो चल पड़ी है अपनी गली हम बिलो चले कहीं अगर टाइम है तो एक छोटा सा और इफ आई कैन ओके सो ये है कि कोई फूलों की चादर ओढ़ कर सोता रहा है ठीक है वेन इन द स्टार्टिंग एवरीथिंग इज़ वेरी रोजी सब खूबसूरत होता है धीरे धीरे चीज़ें ख़राब होती हैं कि कोई फूलों की चादर ओढ़ कर सोता रहा है कोई तकिया समेटे रात भर रोता रहा है और कमरे में पड़ी कुर्सी को सब मालूम है ये यही तो चल रहा कब से यही होता रहा है और गुलाबी होठ की गुलाबी होठ की रंगत भी उड़ने लगी है गुलाबी होठ की रंगत भी उड़ने लगी है यही है इश्क और ऐसे ही क्या होता रहा है यही है इश्क और ऐसे ही क्या होता रहा है और पैरों में बंधा रेशम का धागा तोड़ दो अब पैरों में बंधा रेशम का धागा तोड़ दो अब ये धागा और काजल दर्द ही बोता रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट लाइन कि तुम्हारे बाद भी दिलकश नज़ारे कम ना होंगे कि दोस्त तुम गए हो तो जाओ <laughs> कि तुम्हारे बाद भी दिलकश नज़ारे कम ना होंगे यही दस्तूर है अब तक यही होता रहा है थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच थैंक यू